अटलजींनी भारताचं वर्णन करताना फार सुंदर लिहिलंय महाराज, मला ते नेहमी आठवतो. अटलजी म्हणतात, ये भारत कोई जमीन का टुकड़ा नहीं है, ये जीता जागता राष्ट्र पुरुष है. यहाँ का कंकर कंकर हमारे लिए शंकर है, और यहाँ से बहती हुई हर नदी हमारे लिए माँ गंगा है. माँ गंगा ये अर्पण की भूमि है, ये तर्पण की भूमि है, ये समर्पण की भूमि है. हम जिएंगे तो इस भारत के लिए और मरेंगे तो इस भारत के लिए. मरने के बाद भी हमारी अस्थियां किसी नदी में छोड़ दी जाएगी, उस अस्थियों से आवाज आएगी, भारत माता की जय, भारत माता की जय, भारत माता की जय. पवित्र देखो